ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. اسماء و صفات سے متعلق پچھلے دو ڈھائی سال سے جو دروس ہوئے ہیں جن میں آغاز میں ہم نے بہت سارے قواعد اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اسماء حسنہ اور صفات علیہ کو سمجھنے کے لیے یعنی بیان کیے تھے اور ان قواعد ہی کی بنیاد پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی اسماء حسنہ اور اس کے صفات علیہ کو سمجھ سکتے ہیں. اور جب اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اسماء و صفات کو ہم نے باضابطہ آغاز کیا یعنی اس کی ایک ایک صفت کو پڑھنا شروع کیا ہم نے تو ایسے دھیرے دھیرے کچھ صفات جو ہے یعنی سامنے آتے رہے کہ ان کا بھی الگ سے دراسہ ہونا چاہیے. تو چونکہ یہ ہماری اردو دنیا کا ایک طرح سے پہلا درس ہے یہ اسماء و صفات سے متعلق مفصل تو اس میں یعنی کہیں نہ کہیں بے ترتیبی آ رہی تھی. جیسے شروع میں ہم نے کافی قواعد بتلائے پھر جو ہے صفات کا آغاز کیا پھر ضمناً درمیان میں ایک دو قواعد الگ سے ہم نے بیان کی تو آج کا بھی جو قاعدہ ہے یہ مستقل اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی کسی صفت سے متعلق درس نہیں ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی صفت ہے اور اس سے متعلق یہ باتیں ہیں. آج کا درس ایسا نہیں ہے. آج کا درس اس بات سے متعلق ہے کہ ہم جو کہتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ کی صفت ہے جیسے العزہ اللہ تعالیٰ کی صفت ہے کافی صفت ہم نے پڑھا ہے تو اس کو صفت نام دینا کہ اللہ کی صفت ہے تو اس سے متعلق آج معلوم کریں گے کیا اس کے لیے صفت کہہ سکتے ہیں. کیونکہ صفت کہنے پر بھی مسئلہ یہ آتا ہے کہ صفات عمومی طور پر جو عوارض ہیں مطلب جو اعراض ہیں انسان کے دکھنے میں جو چیزیں آتی ہیں تو انہی کو جو ہے مطلب یہ چیزیں کہی جاتی ہیں. جیسے کہ انسان کی گفتگو کا انداز ہے اس کے بیٹھنے کی جو تہذیب ہے اس کے چلنے پھرنے کا جو انداز ہے اس کے جو معاملات ہیں اس کے چہرے پر جو تبسم ہے انہی چیزوں کو دیکھ کر کے کہا جاتا ہے کہ آدمی کے اوصاف بڑے اچھے ہیں. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے لفظ صفت کہہ سکتے ہیں تو اسی سے متعلق آج کا درس ہوگا انشاءاللہ. تو یہ ایک متفقہ معاملہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی جو نعوت ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی جو صفات ہیں جو اوصاف بیان کیے گئے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے جو اسماء حسنہ ہیں ظاہر بات ہے جو اسم ہوگا اسم کا جو معنی ہوگا اس معنی سے اللہ تعالیٰ متصف ہے. یہ بات ہم نے کافی مرتبہ کہہ چکے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ الحی اس کا ایک اسم ہے اور اس کی صفت الحیات تو جو نام ہے اللہ تعالیٰ کا اس نام کے اندر جو معنی ہے اس نام سے جو معنی ہے اس سے متصف ہے رب العالمین. تو ان کو اوصاف کہا جاتا ہے صفت کہا جاتا ہے یا نعت یہ بھی کہا جاتا ہے. یہ اس تعلق سے انشاءاللہ آج کا ایک درس رہے گا نہایت اختصار کے ساتھ. اس سلسلے میں سب سے پہلے آپ یہ بات معلوم کر لیں کہ عربی زبان میں النعت جو ہم کہتے ہیں یا الصفہ جو ہم کہتے ہیں تو یہ ایک عربی زبان کا لفظ ہے. عربی زبان میں اس کا معنی آتا ہے جیسے کہ ابن فارس رحمہ اللہ نے مقاییس اللغہ میں کہا کہ النعت اس کا معنی آتا ہے وصفک الشیء بما فیہ من حسن یعنی کسی میں کوئی حسن ہو کوئی خوبصورتی ہو کوئی جمال ہو کوئی اچھائی ہو تو اس کو بیان کرنا ہی نعت ہے اس کو بیان کرنا ہی وصف ہے یعنی کسی میں کوئی خوبی ہے اس کو بیان کرنا وصف کہلاتا ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی سلسلے میں جو اللہ تعالیٰ نے اس کے جو خوبیاں اللہ نے بتلائی ہیں ان کو بیان کرنا ہی وصف ہے اسی کو صفت کہتے ہیں. جسے ہم کہتے ہیں صفت اللہ یہ اللہ کی ایک صفت ہے یہ صفت الرحمن ہے یہ اللہ کی ایک صفت ہے. تو اس طرح سے لفظ صفت کو اللہ تعالیٰ کے لیے کہنا اور اللہ تعالیٰ کی طرف اس کی اضافت دینا یہ قرآن مجید کے مفہوم سے ثابت ہے قرآن مجید کے مفہوم سے ثابت ہے. اس لفظ کو نوٹ کیجئے گا. تو جو بات میں آپ سے کہہ رہا تھا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے یہ لفظ کہنا کہ یہ اللہ کی صفت ہے یہ قرآن مجید سے صراحتاً ثابت نہیں ہے لیکن قرآن مجید کی آیت کے مفہوم سے ثابت ہے. یہ جو لفظ میں نے استعمال کیا کہ قرآن مجید کی آیت کے مفہوم سے ثابت ہے اس کو آپ نوٹ کر لیں. میں آپ کو انشاءاللہ آگے سمجھاؤں گا کہ اس کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ قرآن مجید کی مفہوم سے ثابت ہے.
रहा हदीस की अगर बात करते हैं तो हदीस से सराहतन ये चीज़ साबित है। आप हदीस मुलाहजा फरमाएं, फिर इसके बाद इंशाअल्लाह अहले इल्म के अख़वाल की रोशनी में इस बात को मैं आपके सामने रखूँगा। एक हदीस मुबारका है सही बुखारी की, सही बुखारी में किताबुत्तौहीद, सही बुखारी में किताबुत्तौहीद, और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने उन्वान क़ायम किया है, बाब मा जाअ फी दुआ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मतहु इला तौहीदिल्लाह तबारक व तआला, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपनी उम्मत को तौहीद की दावत देना। ये उन्वान क़ायम किया इमाम बुखारी ने अपने सही बुखारी में किताबुत्तौहीद की, पहला बाब है और उसी में इस हदीस को लाए हैं किताबुत्तौहीद की। इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह ने भी अपनी सही मुस्लिम की किताबु सलातिल मुसाफिरीन में कुल हुवल्लाहु अहद की फजीलत बतलाने के सिलसिले में इस हदीस को लाए हैं। इस हदीस की जो रावी हैं उम्मुल मोमिनीन आयशा हैं रज़ी अल्लाहु अन्हा, और उनके एक तिलमीज़ ख़ास जो उनके गोद में पले हैं अमरा बिनत अब्दुलरहमान, एक ख़ातून हैं रहमतुल्लाह, बड़ी अजीम ख़ातून, बहुत अजीम फ़कीहा, 100 हिजरी यानी 98 हिजरी सन वफ़ात है उनका, तो वो उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाहु अन्हा की हाँ ही पली बड़ी हैं। तो वो कहती हैं कि उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाहु अन्हा ने कहा कि आप अलैहिस्सलाम ने एक सहाबी को, एक साहिब को एक फ़ौज का कायद बना करके भेजा। वो क्या करते थे कि नमाज जब पढ़ाते थे तो हर रकात, हर नमाज का इख्तिताम, नमाज का इख्तिताम कुल हुवल्लाहु अहद इस सूरे से क्या करते थे, तो नमाज का इख्तिताम इस सूरे से क्या करते थे, क्या मतलब है इसका? इसका एक मतलब ये है कि जो है हर रकात में एक सूरतुल फातिहा के बाद एक सूरा पढ़ते, उसके बाद कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ा करते थे, ये पढ़कर ही रुकू हो जाते थे। या तो ये मफहूम है इसका, या तो इसका ये माना है कि जो है जो भी नमाज़ पढ़ते तो आखिरी जो रकात होती उसमें जो है कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ा करते थे, यानी नमाज का इख्तिताम, यानी या तो हर रकात में एक सूरे के बाद इस सूरे को पढ़ा करते थे, या आखिरी रकात में इसको पढ़कर ही जो है मतलब नमाज को, नमाज का इख्तिताम किया करते थे। तो ये इनका एक अमल था। वकान यक़रा उली असहाबिही फ़ी सलातिहिम फ़यख्तिम बिकुल हुवल्लाहु अहद, ये ऐसे ही क्या करते थे, हर रकात के आखिर में यही पढ़ा करते थे। फ़लम्मा रजऊ ज़करु ज़ालिका लिन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब सहाबा वहाँ से लौट करके आए तो आकर के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बात बतलाए कि ये ऐसा क्या करते थे। आप अलैहिस्सलाम ने सहाबा ही से कहा कि जाओ उन्हीं से जाके पूछो, सलूहु लिअय्यि शैइन यस्नउ ज़ालिक, उन्हीं से जाके पूछो कि वो ऐसा क्यों किया करते थे। तो बहरहाल वो गए सहाबा और जाकर के वो सहाबी से पूछे तो उन्होंने कहा कि लिअन्नहा सिफ़तुर रहमान, लिअन्नहा सिफ़तुर रहमान व अना उहिब्बु अन अक्रा बिहा, और मैं चाहता हूँ कि उसको मैं पढ़ा करूँ, बारहा पढ़ा करूँ। तो अल्लाह के रसूल को जब ऐसी ख़बर मिली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो आपने फरमाया अच्छा ठीक है, अखबिरूहु अन अल्लाह युहिब्बुहु, आप जाके उनको ख़बर देते हो कि अल्लाह उनसे मोहब्बत करता है। तो वो सहाबी ये जो सूरा पढ़ा करते थे तो उस पढ़ने से मुताल्लिक़ जब आपसे सवाल किया गया तो आपने क्या लफ्ज़ इस्तेमाल फ़रमाया, लिअन्नहा सिफ़तुर रहमान, वो रहमान की सिफ़त है इसलिए मैंने पढ़ा। तो जो ही अल्लाह अस्समद कुल हुवल्लाहु अहद, इंशाल्लाह आने वाले दुरूस में मैं आपके सामने इस सिलसिले में बताऊंगा कि अल्लाह सुबहान व तआला का एक इस्म है अहद, एक इस्म है अलवाहिद, दोनों में फ़र्क है बाकायदा, अहद में और वाहिद में फ़र्क है। तो इब्न तैमिया रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि ये जो इस्म है अल्लाह सुबहान व तआला का अहद और अस्समद, ये अल्लाह ताला के तकरीबन यानी सारे नामों को लेकर के शामिल है। अहद में उसका कोई मुमासिल नहीं, उसके कोई एक्सा नहीं, उसके कोई बराबर नहीं, उसका कोई हमसर नहीं। और अस्समद के अंदर अस्सुदुद का जो माना, अस्सियादा का जो माना आता है, बरतरी का जो माना आता है, क़ियादत का जो माना आता है, और बेनियाजी का जो माना आता है, सरदारी और मजद का जो माना आता है, यानी सब तरह के कमाल उसके अंदर आ जाते हैं। बहरहाल खुलासा कलाम ये है कि इस हदीस मुबारक से ये बात मालूम होती है कि वो सहाबी रसूल ने अल्लाह सुबहान व तआला के सिलसिले में कहा कि ये सूरा अल्लाह सुबहान व तआला की सिफत है, इसलिए मैं उसको चाहता हूँ और उसको बारह में पढ़ना चाहता हूँ। तो ये बात हम क्यों कहना चाह रहे हैं आपसे कि अल्लाह ताला की ये सिफत है, हम ऐसा कह सकते हैं क्या? इसलिए कि दो बातें यहाँ पर हैं। एक बात ये है कि एक तो हमको ये मालूम होना चाहिए कि ऐसा हमको कहना चाहिए कि अल्लाह ताला की सिफत है और ये एक हक है, इसलिए कि हदीसें साबित है, यानी हम इस हद तक भी बारीकी से जाने अल्लाह ताला की सिफात और सिफात उलिया और उसके अस्माए हुस्ना को पढ़ने के सिलसिले में कि अल्लाह ताला की सिफत है, वो कलिमा जो हम लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे हैं वो भी मुस्तनद है, ये भी साबित है।
ये भी जो है मतलब सहाबा के मतलब जुबानों पर रहा है, अल्लाह के रसूल ने उसे एक इस्तिनादी हैसियत दी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस वजह से भी हमको जानना है, इस वजह से भी हमको जानना है कि हमारी इस तारीख में किसी ने इनकार भी किया है कि अल्लाह ताला के लिए सिफत का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, वो कौन साहब हैं और उनका कहना कितना दुरुस्त है वो भी हम आगे मालूम करेंगे इंशाल्लाह। तो इन वजूहात की बुनियाद पर हम ये बातें पढ़ रहे हैं, और चूंकि इस वजह से भी हमको ये मालूम करना है कि हम अल्लाह सुबहानहु व तआला की सिफात को काफ़ी तफसील से पढ़ने जा रहे हैं बिइज़्निल्लाहि तआला, तो इस एतबार से हमें ये मौजू भी जान लेना ज़्यादा हमारे लिए अहम है, इस मौजू से मुतअल्लिक़ भी हम गाफिल ना रहें और जो है ना वाकिफ ना रहें। तो देखिए इमाम बुखारी रहमतुल्लाह जो बड़े जलील क़द्र आलिम दीन हैं, दुनिया भर में मारूफ़ उलमा में से हैं, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह की जो अलजामिउ सही है उसमें एक किताब है किताबु तौहीद, उसमें इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने एक उनवान क़ायम किया, एक बाब क़ायम किया कि बाब कौल अल्लाह ताला। इमाम बुखारी ने बाब क़ायम किया और मुख्तलिफ आयतें लेकर के आए कि बाब कौल अल्लाह ताला वहुवल अज़ीज़ुल हकीम, फिर आयत करीम नकल किए कि सुबहान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून, ये आयत ला कर के इमाम बुखारी रहमतुल्लाह इस आयत के मफहूम से, इस आयत के लफ्ज़ इस्तेमाल कीजिए, इस आयत के मफहूम से इमाम बुखारी ने यह इस्तलाल किया है कि अल्लाह सुबहानहु व तआला के लिए सिफत कह सकते हैं, वो कैसे हम आगे बताएंगे इंशाअल्लाह। उसके बाद इमाम बुखारी ने एक और आयत करीमा नकल की जिसमें अल्लाह सुबहानहु व तआला की एक सिफत है कि वलिल्लाहिल इज्जा, अल इज्जा अल्लाह ताला की सिफत है, वलिल्लाहिल इज्जतु वलिरसूलिही, और इमाम बुखारी ने उसी बाब में यह बात भी लिखा कि वमन हलफ बिइज्जतिल्लाहि वसिफातिह। आप हमारे इब्तदाई जो दुरूस हैं आप उठा के देखें, मैं समझता हूँ एक चौथा पांचवा दर्स होगा, आप एक मरतबा मुराजा कर लें, देखें सिलसिलेवार जो हमारे दुरूस चल रहे हैं यूट्यूब पर हैं, उसमें मैंने अल्लाह सुबहान व तआला की इस्म से जैसे कसम खाई जाती है कि वल्लाही, जैसे कसम खाई जाती है अल्लाह के नाम की कसम खाई जाती है, वैसे ही अल्लाह ताला की सिफत की भी कसम खा सकते हैं क्या, इस बात पर मैंने मुस्तकिल एक मैंने दर्ज दिया था, उसमें तफसीली तौर पर वो बात देख लें। तो इमाम बुखारी ने बाब कायम किया वमन हलफ बिइज्जतिल्लाहि, वमन हलफ बिइज्जतिल्लाहि वसिफातिही, जो अल्लाह ताला की इज्जत और उसके दीगर सिफात की कोई कसम खाता है तो वो दुरुस्त है क्या, तो वसिफातिही लफ्ज़ सिफत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने जिक्र फरमाया। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने एक और बाब कायम किया किताबु तौहीद ही में, बाब क्या है कि बाब कुल अय्यु शैइन अकबरु शहादा, ये आयत करीमा है कुरान मजीद की सूरह अनआम की। उसके बाद इमाम बुखारी ने लिखा फसम्मल्लाहु ताला नफ्सहु शैइन, अल्लाह ताला ने अपने नफ्स के लिए क्या लफ्ज इस्तेमाल फरमाया शै, वसम्मन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल कुरान शैइन, अल्लाह ने अल्लाह के रसूल ने कुरान को शै कहा, यानी हल इंदका हल शैइ मिन अल कुरान, कुरान का कुछ हिस्सा तुम्हारे पास है क्या, एक सहाबी को पूछा था ना अल्लाह के रसूल ने, सही बुखारी की हदीस है। तो शै उन एक ऐसा कलिमा है जो अल्लाह ने अपने लिए इस्तेमाल किया, कुल अय्यु शैइन अकबरु शहादा, कि सबसे बड़ी चीज़ कौन सी चीज़, शै अल्लाह ने अपने नफ्स के लिए कहा है उस आयत करीमा में, और हदीस मुबारक में भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के रसूल के लिए शै ये लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाए हैं। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने कहा फसम्मल्लाहु तआला नफ्सहु शैअन, अल्लाह ने अपने नफ्स के लिए शै का लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाया, वसम्मन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल-कुरआन शैअन वहुवा सिफ़तुन मिन सिफ़ातिल्लाह, इमाम बुखारी ने क्या फरमाया वहुवा सिफ़तुन मिन सिफ़ातिल्लाह। इमाम बुखारी ने एक और बाब कायम किया, हमने हमारा जो पुराना एक दर्स गुजरा है, मैं समझता हूँ आप अब से तीन दर्स पहले का दर्स जो कि अज़्ज़ात अल्लाह के लिए ज़ात कह सकते हैं क्या, उस पर मुस्तकिल एक दर्स था, उसमें भी मैंने बाब पढ़ करके सुनाया था कि इमाम बुखारी ने बाब कायम किया बाब मा युज़करु फि ज़ाति व नुउति व असमी अल्लाह, कि अल्लाह सुबहानहु तआला के लिए ज़ात कहना, उसके लिए नुउत कहना, यानी ये अल्लाह ताला के सिफात कहना ये दुरुस्त है क्या, इसी से मुतालिक इमाम बुखारी ने ये तीन बाब कायम किए हैं। बहरहाल आप हाफिज़ इब्न खुज़ैमा रहमतुल्लाह की किताबु तौहीद, चूँकि आप साहिब इल्म हैं आप किताब पढ़ सकते हैं, इमाम बुखारी इमाम इब्न खुज़ैमा की किताबु तौहीद, हाफिज़ इब्न मंदा की किताबु तौहीद, और जो है इमाम अद्दारमी रहमतुल्लाह की जो नग़्ज़ है बिशर अल-मिर्रीसी पर, आप उसमें देखेंगे इस लफ्ज़ को बकसरत इन हज़रात ने इस्तेमाल किया है। मैं एक कदीम हवालों से दो तीन बातें आपके सामने रख देता हूँ। हाफिज़ इब्न जरीर अत्तबरी रहमतुल्लाह ये अपनी किताब
सूरतुल अनआम जो आयत करीमा है, सूरतुल अनआम की आयत करीमा में अल्लाह ताला ने फरमाया कुल अगैरल्लाहि अत्तखिदु वलियन, उसके बाद क्या है, उसके बाद क्या है, फातिरिस समावाति वल अर्ज, क्या है, फातिरिस समावाति वल अर्ज। मैं ध्यान असल में जो आपको दिलाना चाहता हूँ इस जानिब कि सूरतुल अनआम की बिल्कुल आगाज़ में चौदहवीं आयत करीमा है, अल्लाह ताला ने फरमाया कुल अगैरल्लाहि अत्तखिदु वलियन फातिरिस समावाति वल अर्ज। अब देखिए इस आयत करीमा की तफसीर में हाफिज़ इब्न जरीर अत्तबरी रहमतुल्लाह कहते हैं, ये मेरे पास का जो नुस्खा है जिल्द नंबर 5 और सफ़ा नंबर 202 कि फातिरिस समावाति वल अर्ज, इस आयत करीमा की तफसीर में इब्न जरीर अत्तबरी रहमतुल्लाह फरमाते हैं यकूलु अशैअन गैरल्लाह फातिरिस समावाति वल अर्ज, अल्लाह के अलावा भी कोई है क्या फातिरुस समावाति वल अर्ज जिसे मैं अपना दोस्त बना लूँ, अत्तखिदु वलिया, जिसे मैं अपना कारसाज बना लूँ। तो फातिरिस समावाति, इब्न जरीर लिख रहे हैं रहमतुल्लाह, ये जो फातिरिस समावाति है कहा कि मिन नअतिल्लाहि व सिफतिहि, ये अल्लाह की सिफत है, यानी कुल अगैरल्लाहि अत्तखिदु वलिया, वो अल्लाह कौन है, अब उसकी सिफत फातिरिस समावाति वल अर्ज, फातिरिस समावाति वल अर्ज। इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में मैं एक मुस्तकिल दर्स ये भी दूंगा कि अल्लाह ताला की सिफात से मुताल्लिक और अल्लाह ताला की अस्मा हुस्ना से मुताल्लिक जो इजाफत वाले जो अस्मा आते हैं, यानी ज़ुल जलाल वल इकराम, ज़ुल जलाल, समझ रहे हैं, इजाफत के साथ मुजाफ मुजाफिले, तो इस तरह के जो अस्मा हैं इंशाअल्लाह इससे मुताल्लिक मैं गुफ्तगू करूँगा इंशाअल्लाह। तो इब्न जरीर अत्तबरी रहमतुल्लाह ने कहा मिन नअतिल्लाहि व सिफाति वलिज़ालिका वलिज़ालिका खुफिद, यानी खफ्ज़ किसको बोलते हैं, कसरा को, कसरा को कहते हैं। तो कहा कि इसीलिए फातिरी है, यानी कुल अगैरल्लाहि उसी की सिफत आ रही ना वो, तो इसीलिए फातिरी समावाति वल अर्ज़ मिन नअतिल्लाहि व सिफातिहि, तो ये अल्लाह सुबहान व तआला के लिए सिफात कहना इसी से मुतालिक में जो है तवज्जो दिला रहा हूँ आप लोगों की। देखिए बात बहुत बड़ी नहीं है लेकिन हम इस बात से भी क्यों गाफिल रहे, अल्लाह ताला की सिफत कहना ये आम सा लफ्ज़ है। शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह की अगर बात करना चाहते हैं तो शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने कई मकामात पर इस बात को कहा है, मसलन देखिए ये मजमूअल फतावा है जिल्द नंबर 16 और सफ़ा नंबर इसका 372, इब्न तैमिया रहमतुल्लाह फरमाते हैं वमिन अअज़मिल उसूल, यानी बहुत सारे उसूल हैं, सबसे अजीम उसूल कौन सा है जिसे एक इंसान को जानना ज़रूरी है, वो कौन सा उसूल है, इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने फरमाया वमिन अअज़मिल उसूली मारिफतुल इंसानी बिमा नअतल्लाहु बिही नफ्सह मिन अस्सिफातिल फ़िअलिया, कि अल्लाह सुबहान व तआला ने अपने जो सिफात बतलाए हैं उन सिफात को जानना, उन सिफात से वाकिफ होना, बिमा नअतल्लाहु बिही नफ्सह, अल्लाह ने अपने नफ्स के लिए जो नात जो सिफत बयान फरमाई है उसको जानना एक इंसान के लिए एक अजीम उसूलों में से, कई उसूलों में से एक अजीम उसूल है, समझ गया आप। तो ये अल्लाह के लिए इस्तेमाल करना कि अल्लाह की नात है या अल्लाह की सिफत है, ये एक किताब सुन्नत से साबित है, एक हक है। शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने एक और जगह पर बयान फरमाया, ये देखिए उसकी जिल्द नंबर 5 नहीं लाए हैं, जिल नंबर 5 में भी कहा है और ये जो है जिल नंबर 14 है इसमें भी, जिल नंबर 5 लेकर के नहीं आए जी, ये देखिए जिल नंबर 14 सफ़ा नंबर 135 ये कौल देखिए, इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने अहलुस सुन्ना और अहलुल बिदा इन दोनों का मुवाजना करवाया। इब्न तैमिया ने फरमाया व तवम्मना ईमानुहुम बिल्लाही ईमानुहुम बिरुबूबियती व सिफ़ाती कमाली व नऊत जलाली व अस्माइल हुस्ना व उमूमी कुदरती ही व मशीअती व कमाली इल्मी ही व हिकमती फ़बायनु मुबायना फ़बायनु बिदालिका जमीअ तवाइफ़ अहलिल बिदा वल मुनकिरीन लिदालिक औ लिशैइ मिन्हुम। शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि अल्लाह सुबहान व तआला ने अपने लिए जो नअत बयान फरमाई, अल्लाह सुबहान व तआला ने अपने लिए जो सिफ़ात बयान फरमाए, अपने इल्म का कमाल, अपनी कुदरत का कमाल, जो भी अल्लाह ने बयान फरमाया है, अहलुस सुन्ना से अहलुल बिदा और सभी जो सिफात के मुनकिर हैं वो अहलुस सुन्ना से इस बाब में जुदा हो जाते हैं, अलग हो जाते हैं, मुमताज़ हो जाते हैं, अहलुस सुन्ना इसे मुमताज़ हैं,
اہل السنہ کا یہ میزہ ہے کہ وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے سب صفات کو تسلیم کرتے ہیں جو بھی کتاب و سنہ سے ثابت ہے، جبکہ اہل بدعت اللہ کی صفات کو تسلیم نہیں کرتے۔ تو صفات یہ لفظ جو ہے ایک عام سا لفظ ہے، یہی بات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ میرے موضوع سے متعلق ایک آخری بات جو انشاءاللہ ہماری بات ختم ہو جائے گی، وہ یہ ہے کہ حافظ ابن حجر الاسقلانی رحمہ اللہ فتح الباری میں، یہ دیکھیے امام نسائی رحمہ اللہ کی کتاب ہے کتاب النعوت، دیکھ رہے ہیں آپ، یہ صرف اللہ تعالیٰ کے صفات اور اس کے اسماء الحسنا سے متعلق ہے۔ امام نسائی کی جو اسن الکبریٰ ہے، بڑی کتاب ہے، اس میں کا مستقل ایک کتاب ہے یہ، جو الگ سے طبع کی گئی ہے۔ اچھا، ابن حجر کے حوالے سے ایک بات کر کے میں اپنی بات ختم کر دیتا ہوں۔ شیخ الاسلام حافظ ابن حجر الاسقلانی رحمہ اللہ نے یہ جو صحیح بخاری کی کتاب التوحید، صحیح بخاری کی کتاب التوحید میں ایک حدیث آتی ہے جو ابھی میں نے آپ کے پڑھ کر کے سنایا، میں نے کون راوی ہیں اس کے، ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ، ان سے کس نے روایت کی تھی، عمرہ بنت عبد الرحمن رحمہ اللہ نے، جی۔ اس حدیث کے اندر بات کیا ہے وہ دیکھیے، اس حدیث میں بات یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سلسلے میں وہ صحابی نے کہا میں قل ہو اللہ احد اس لیے پڑھا کرتا ہوں کیونکہ لأنہا صفت الرحمن، یہ رحمان کی صفت ہے اس لیے میں پڑھتا ہوں۔ اس حدیث کی مناسبت سے کافی طویل کلام کیا ہے ابن حجر نے رحمہ اللہ، ابن حجر رحمہ اللہ نے آخر میں لکھا کہ وفی حدیث البابی، وفی حدیث البابی یعنی وہی حدیث جو حدیث عائشہ ہے، وفی حدیث البابی، یہ فتح الباری شیخ البراء کا جو نسخہ ہے اس کی جلد نمبر 17 اور اس کا صفحہ نمبر 303، کیونکہ فتح الباری کے مختلف نسخے ہیں تو آپ ہر جگہ آپ کو جو ہے الگ الگ سب ملے گا، جو عام طور پر محقق نسخہ مانا جاتا ہے اس اعتبار سے جلد نمبر 13 صفحہ نمبر 357 یہاں درمیان میں لکھا ہوا ہے۔ اچھا، عبارت کیا ہے وہ دیکھیے، ابن حجر کہتے ہیں رحمہ اللہ وفی حدیث الباب حجۃ لمن اثبت ان اللہ ان للہ صفۃ وهو قول الجمہور، اس حدیث میں یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے صفت ایسے کہہ سکتے ہیں، یہ جمہور کا قول ہے، حدیث یہ بات ثابت ہے۔ وشذ ابن حزم، لیکن حافظ ابن حزم رحمہ اللہ 5ویں صدی ہجری کے وسط کے عالم دین ہیں، وہ اکیلے اس میں منفرد ہیں، اکیلے ہیں منفرد ہیں جنہوں نے کہا کہ نہیں یہ اللہ تعالیٰ کے لیے صفت نہیں کہہ سکتے۔ کیوں نہیں کہہ سکتے؟ کہا کہ ہذہ لفظۃ اصطلح علیہ اہل الکلام من المعتزلہ ومن تبعہم، یہ تو معتزلہ اور ان کے متبعین نے اللہ کے لیے صفت ایسے الفاظ استعمال فرمائے۔ دیکھو حافظ ابن حزم رحمہ اللہ فقہی مسائل میں یہ ظاہری ہیں، آپ اہل علم ہیں اس لیے میں آپ کو بتلا رہا ہوں، اور اصولی مسائل میں وہ خاص اہل السنہ کے ہیں ایسا نہیں ہے۔ اصول، اب جہاں تک مسئلہ حدیث سے احتجاج کی اگر بات کرتے ہیں تو بڑے قوی نظر آئیں گے آپ کو، یعنی جو لوگ حدیث کے سلسلے میں سڑا سوتیلا سلوک کرتے ہیں، حدیث سے استدلال، حدیث سے احتجاج اور حدیث کی حجیت اور جو ہے مطلب احتجاج بالسنہ، یہ جو موضوع ہے اس باب میں حافظ ابن حزم رحمہ اللہ کا بڑا اہم رول ہے، بلکہ شیخ البانی رحمہ اللہ نے جگہ جگہ پر ابن حزم سے بڑا استدلال کرتے، ان کے اقوال نقل کر دیتے ہیں، مطلب آدھا آدھا صفحہ نقل کر دیتے ہیں صحیحہ میں، ضعیفہ میں، لیکن یہ مطلب یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے صفات میں تعویل کرتے ہیں، متعولین میں سے ہیں یہ ابن حزم رحمہ اللہ، یہ معتزلی ہیں یعنی امراء کے باب میں، حکماء کے باب میں، حاکم وقت کے سلسلے میں معتزلہ کا جو موقف ہے وہی موقف ہے ابن حزم کا بھی رحمہ اللہ، اللہ اکبر، سمجھ رہے ہیں آپ، جی۔ تو ابن حزم رحمہ اللہ نے اس سلسلے میں بات کی، اور جو حدیث ہم نے پڑھ کر کے آپ کو سنائے ہیں اس حدیث میں ایک راوی ہیں سعید ابن ابی ہلال، سعید ابن ابی ہلال، سعید ابن ابی ہلال کے سلسلے میں ابن حزم نے اتنی بڑی بات کہہ دی کہ یہ اگر حدیث ہے بھی تو وہ چونکہ سعید ابن ابی ہلال سے روایت مروی ہے تو سعید ابن ابی ہلال کی یہ افراد میں سے ہے، وفیہ ضعف، سعید ابن ابی ہلال کے بارے میں، جبکہ وہ امام بخاری نے سعید ابن ابی ہلال سے دسیوں روایت لائے ہیں اپنے صحیح بخاری کے اندر، اسی لیے امام حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے تہذیب التہذیب میں بہت ہی طویل کلام کیا ہے سعید ابن ابی ہلال سے متعلق، اور ان کے بارے میں ساری تفصیلات دیں کہ سعید ابن ابی ہلال جو ہے طبقہ سادسہ میں سے ہیں، یعنی وہ جو صغار التابعین کے جو معاصرت ہیں معاصر ہیں ان کا دور انہوں نے پایا ہے۔ 130 ہجری کے بعد ان کا انتقال ہوا،
अखरजहुल जमा यानी कुतुब सित्ता के सभी मुअल्लिफीन ने इनकी रिवायत लाए हैं। उसके बाद जो इब्न हजर ने लिखा है वो काबिल गौर बात है। इब्न हजर ने लिखा कि सदूक, ये कौन है, ये सदूक रावी हैं। उसके बाद लिखा कि लम अरा लिब्न हज्म फी तज़ईफ़ही सलफ़न, यानी इब्न हज़्म ने जो इनके तज़ईफ़ की इनसे पहले मैंने किसी को नहीं पाया, इनका कोई सलफ़ नहीं है इस बाब में कि सईद बिन अबी हिलाल को भी ज़ईफ़ कहा हो। हाँ इल्ला अन्नसाजी यानी अबू ज़करिया यहया अस्साजी रहमहुल्ला ने अहमद इब्न हम्बल रहमहुल्ला से नकल किया है कि इख्तलता, वो मुख्तलित हो चुके थे वो, तो ये एक कौल उनसे अहमद इब्न हम्बल से मिलता है। इस बुनियाद पर उन्हें ज़ईफ़ कह देना ये अदल और इंसाफ नहीं है। बहरहाल ये इमाम हाफिज़ इब्न हजर रहमहुल्ला ने काफ़ी तफसील से लिखा कि अल्लाह सुबहान व तआला के लिए जो भी अस्माए हुस्ना हैं उसके, उससे वो नामों से मुत्तसिफ़ भी है अल्लाह सुबहान व तआला, उससे उसकी पूरी सिफ़ात बनती हैं, तो इसी एतबार से अल्लाह ताला के लिए सिफ़त कहना ये दुरुस्त है। इसलिए कि लाजिम मुलज़ूम है अल्लाह सुबहान व तआला का एक एक नाम है अल अज़ीज़, अल्लाह ताला उस माने से मुत्तसिफ़ नहीं है, तो सिर्फ फिर तो वो फिर नाम रह जाएंगे, सिफात कहाँ है अल्लाह ताला की, तो जो नाम है अल्लाह ताला उससे मुतसिब भी है। तो इब्न हजर रहमहुल्लाह ने आखिर में फरमाया कि जो सूरत साफ़ात की आयत करीमा है सुबहान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून, यानी कुफार ने अल्लाह ताला के लिए जो सिफात बयान की कि इसके लिए औलाद है, अल्लाह ताला के लिए शुरका हैं, अल्लाह ताला के लिए उन्होंने ऐसी सिफात बयान की ना, तो अल्लाह ने कहा कि सुबहाना रब्बिका रब्बिल इज्जा अम्मा यसिफून, अल्लाह ने अपनी ज़ात को मुनज़्ज़ह किया, पाक पाकी बयान के अल्लाह ने अपनी कि अल्लाह ताला ऐसे सिफात से मुतसिफ़ नहीं है। तो फिर किस सिफात से मुतसिफ़ है, उन सिफात से मुतसिफ़ है जो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में दसवीं जगह पर बयान फरमाया है, समझे, ये उसका मफहूम, बात वाज़ेह हो गया आपको, यानी अल्लाह सुबहान व तआला को इन सिफात से कुफार ने मुतसिफ़ किया कि अल्लाह ताला के लिए औलाद है। अल्लाह ने कहा कि सुबहानक सुबहाना रब्बिका रब्बिल इज्जा अम्मा यसिफून, जिन औसाफ से ये बयान कर रहे हैं अल्लाह को उन औसाफ से अल्लाह मुनज़्ज़ा है, तो अल्लाह किन औसाफ से मुतसिफ़ है, वो उन औसाफ से मुतसिफ़ है जो अल्लाह ने अपने लिए बयान किया है, जो रसूलुल्लाह ने अपने लिए बयान किया है। तो अल्लाह सुबहान व तआला ने लफ्ज़ सिफ़त इस्तेमाल फरमाई ना कि जिन सिफात से वो अल्लाह को मुतसिफ़ कर रहे हैं अल्लाह उससे मुनज़्ज़ा है, अल्लाह ताला तो उन सिफात से मुतसिफ़ है जिनको अल्लाह ने बयान किया है, जिनको रसूलुल्लाह ने बयान किया है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये मुख्तसर सा दर्स था, मुझे बस बतलाना ये था कि हम चूँकि तफसील से पढ़ने जा रहे हैं ये अल्लाह ताला के अस्माए हुस्ना हैं, वलिल्लाहि अस्माउल हुस्ना फदउहु बिहा, और सिफत ये भी कुरान अहादीस से साबित है, कुरान के मफहूम से साबित है। तो लफ्ज़ इस्म या कलिमाए अस्सिफा या अल्लाह के लिए हम जो कहते हैं, जो उसके तालुक मुस्तकिल दुरूस चला रहे हैं, यह कहना भी शरान साबित है। यही बतलाने के लिए आज का दर्स था। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह सुबहान व तआला हमें अल्लाह सुबहान व तआला के अस्माए हुस्ना को, उसके सिफात उलिया को समझ करके पढ़ने और अपनी बंदगी में अपने ताबुद में उसको लाने की अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फरमाए। आमीन। सुबहानकल्लाहु व बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।